नमस्कार किसान भाइयों, आपके हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। देख सकते हो ये हमारा छोटा सा डेयरी फार्म है 4 भैंसों का। आपको ये पता होगा कि भैंसों की आंखें रातों में काली क्यों होती है, आपको ये नहीं पता तो ये मैं बताऊंगा आपको। और आप हमारे वीडियो पर नए हो तो हमको सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। ये भैंस देख सकते हो, ये देसी नस्ल की भैंस है। इसकी आंखें देखो रंगीन दिखाई दे रही है हमको, देख सकते हो। इन भैंसों को एक ऋषि मुनि ने श्राप दिया था, इसी के कारण इनकी आंखें नीली दिखाई देती है। देखो आंखें का रंग बदलता रहता है। इनको रातों में 1 बजे के बाद रात में इन भैंसों को उठता भी नहीं है, इनको कुछ नज़र भी नहीं आता है, उठता ना कुछ भी नहीं है। ऋषि मुनि जी ने इनको पहले शराब दिया था, वो शराब अभी भी चल रहा है, इसीलिए भैंसों की आंखें नीली और अलग अलग रंग की दिखाई देती है। इस पाड़ी की भी देख सकते हो आप, इसकी आंखें भी देखो नीली और दिखाई दे रही है। ये सब ऋषि मुनि का शराब है, देख सकते हो। इस भैंस की भी देख सकते हो, ये हमारी मुर्रा भैंस है, इसकी भी आंखें नीली दिखाई दे रही है। इन भैंसों के शराब देने के कारण ऋषि मुनि जी ने इनको शराब दिया था, इसी के कारण इनकी आंखें अलग अलग कलर की दिखाई देती है। और 8 बजे के बाद ये आंखें अलग अलग कलर की दिखाई देने देती है, रात में 8 बजे। और इनको 1 बजे बाद कुछ नहीं दिखता है। भैंसों को आप पास में जाकर भी देख लेना, भैंसों के इन भैंसों को कुछ भी नहीं दिखता है। देखो मैं रात में 1 बजे आया हूँ वीडियो बनाने के लिए, आप सबको बताने के लिए। देख सकते हो इस पार्टी की आंखें भी देख सकते हो, देखो दोनों नीली कलर की दिखाई दे रही है, देख सकते हो। आप भी ट्राई करके देख लेना, आपको भी मालूम पड़ जाएगा। इस भैंस को भी देख सकते हो आप, इसकी देखो लाल कलर की दिखाई देने लगी, अलग अलग कलर की दिखाई देती है। इसीलिए इनको ऋषि मुनि जी ने शराप दिया था कि भैंसों को रात में 1 बजे के बाद कुछ नहीं दिखता है और इनकी आंखें नीली और अलग अलग कलर की दिखाई देती है। और आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमको सब्सक्राइब कर देना। मैं आया हूँ रात में 1 बजे वीडियो बनाने के लिए, आप सबको बताने के लिए। मेरी बात पर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो आप भी रात में 1 बजे बाद देख लेना कि आपकी भैंसों को रात में